सबसे पहली रेमेडी है वो है अदरक और शहद से बनी हुई एक नेचुरल कफ ब्रेकर। हम सभी को पता है कि जो अदरक है वो एक नेचुरल एंटी इंफ्लामेटरी प्रॉपर्टीज होती है उसमें, और जो शहद है उसके अंदर एंटी वायरल गुण होते हैं। तो कैसे इसको बनाना है, तो सबसे पहले तो हमें अदरक को पीस कर उसका रस निकाल लेना है 1 चम्मच जितना, और उसके अंदर आपको मिलाना है 1 चम्मच जितना शहद यानी कि हनी। ये दोनों को मिलाकर आपको सुबह शाम दिन में 2 बार आपको पीना है। तो इससे आपकी खांसी चली जाएगी, आपका जो बलगम है, कफ है, वो पतला हो जाएगा और निकलने लगेगा। और अगर आपकी गले में भी सूजन है तो उसमें भी इस रेमेडी से आपको आराम मिल जाएगा। तो ये यूज कीजिए अगर आपको कफ है, खांसी आ रही है और गले में दर्द, जलन या खुजली या फिर खराश जैसा महसूस हो रहा है।